Hello family members aro yete viewers kan kiman saigena ase first day amni kan sob ke welcome kuri ase aro ajibi narukhi gena amni kan thumbnail ke dikhanisna ekdam shock hua news moikhan YouTube ke aro Facebook ke moikhan inaga viral hua man sob dikhi ase to yete moila family members aro viewers kan na dikhi gena thaga aro na huna khan kan inaga update kuri gena ase itu sound hoile mathi pitobra एकदम प्रूफ कुरुले ना पारा फोई हुआ आरो कांडा निस्ना भी इनागा एकदम शौक हुआ इनागा मोइखान इनागा हुनी पाएसे तो इतु कोइले इतु बस्ती इतु कोइले तिरी विलेज असे अंडर लिपरादा डिस्ट्रिक्ट दे से अरुणाचल दे तो इतु गांवपुरा ला कोथा हिसाब दे ताइदो पहिला एक बार 2001 दे एक बार इनागा साउंड एक बार हुना आसे तो इनागा हुना टाइम दे ताई बस्ती मानु खान के कोइले भी एको सीरियस नलय तो इतु तो सेकंड टाइम आसे सेकंड वाला तो मीडिया खान की माती के ना बस्ती खान के भी सब इनागा जमा होय के ना इनागा इन्वेस्टिगेट करा मोखान सब हुनी पाइसे तो येते व्यूअर्स खान किमान साइसे मोखान सब भी किला आसे मान प्रूफ करू ना पारे तो एकदम फोई शॉक होवाला एकता इनागा साउंड एकता आसे तो आमनी खान भी आमनी खाला प्रूफ था गिल से गुले आमनी खान भी कमेंट ग्रुप पारबो कन आमनी खान के पानी जमा होता नहीं है और ये आवाज़ तो ऐसे कंटिन्यू नहीं होता है काल भी 2 आवाज़ आया तो फिर बंद हो गया फिर सुबह निकला टाइम में उसका आवाज़ निकलता है बाद में फिर कब की आवाज़ नहीं होगा पता नहीं आज तो आप लोग आ गया लकी हो गया आवाज़ सुनाई दे तो ना सुनने को है कि यहाँ पे पहले गांव भी था कौन सी गांव था जहाँ ये में बोलने में ये कालम एरिया है ना कालम